तो क्या आप भी डॉलर्स की कोई प्रोडक्ट परचेज करने का सोच रहे हैं? अगर सोच रहे हैं तो हम आपको दे रहे हैं 11/11 की सेल में अप टू 40% तक का डिस्काउंट। तो कोई भी आप होम अप्लायंसेस में देखते हैं, यानी डॉलर्स में कोई भी आप प्रोडक्ट देखते हैं, रेफ्रिजरेटर देखते हैं, ऑटोमेटिक मशीन देखते हैं, सादा मशीनें देखते हैं, या कोई भी एलईडी डिस्पेंसर या माइक्रोवेव ओवन या इसके अलावा आयरन वगैरह एसडीए में कोई भी आप परचेज करना चाहते हैं तो आपको अप टू 40% तक का डिस्काउंट मिलेगा। तो जल्दी इसके अलावा हमारे दिए हुए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं तो हमारे almadad-electronics.pk के ऊपर विजिट कर सकते हैं, या कोई भी परचेज करना चाहते हैं तो आप ऑर्डर कर सकते हैं।